वीडियो। लाहौर में गुलकारा और अदाकारा आरफा सिद्दीकी का घर भी सैलाब से मुतासिर। लाहौर की निजी हाउसिंग सोसाइटी में दरियाए रावी का सैलाबी पानी दाखिल होने से गुलकारा और अदाकारा आरफा सिद्दीकी का घर भी मुतासिर हुआ। अदाकारा आरफा सिद्दीकी ने लाहौर के इलाके चूंग की निजी हाउसिंग सोसाइटी में सैलाबी पानी उतरने के बाद अपने मुतासरा घर की फुटेज सोशल मीडिया पर शेयर की। वीडियो में सैलाबी पानी घर में दाखिल होने से घर का सामान बिखरा हुआ है, जबकि फुटेज में आरफा सिद्दीकी अपने शौहर के हमरा सैलाबी पानी उतर जाने के बाद अपने घर की सफाई करती दिखाई दे रही हैं।